अगर दम है तो बॉबी उस्ताद को रोस्ट करके दिखाओ। अब तुमने कहा है तो रोस्ट करना तो बनता है। बॉबी उस्ताद रोस्टिंग कम्युनिटी का एक ऐसा कीड़ा जिसको रोस्टिंग करना तो नहीं आता है, लेकिन रोस्टिंग के नाम पर उछलना और बवासीर बातें करना बहुत अच्छी तरीके से आता है। बॉबी उस्ताद दूसरे छपरियों को रोस्ट करते करते खुद ही छपरी बन रहा है। कहीं वो आईफोन निकाल रहा है तो कहीं केटीएम निकाल रहा है। सहेली बुरी लीन मिले रज के शकीन मिले होवे नी स्पीड 40 बीट इंटेंस वाली फिर गम सेट आ। बॉबी उस्ताद को मैं ज्यादा रोस्ट नहीं कर पाऊंगा क्योंकि रोस्ट करने के लिए उनके चैनल पर कुछ होना भी तो चाहिए। और अगर तुम बॉबी उस्ताद की आज से 3-4 साल पहले की स्केच वीडियो देखो तो उसमें फीमेल लीड को देखने के बाद तुम्हें जिंदा जहर खाने का मन करेगा।